दोस्तों आपका स्वागत हो गया तिवारीव्लॉग में। तो दोस्तों जा रहे हैं हम मोनिया में रेलवे स्टेशन घूमने यहीं पर। तो दोस्तों अभी हम चल रहे हैं। दोस्तों फाइनली हम भभुआ रोड स्टेशन पर पहुँच गए हैं। दोस्तों अभी हम सीढ़ी पर चढ़ रहे हैं। भभुआ रेलवे स्टेशन है। देखिए दोस्तों पटना इंटरसिटी खुलने वाली है। देखिए ये है पटना इंटरसिटी। तो अभी हम दोस्तों सीढ़ी पर चढ़ रहे हैं। सीढ़ी पर दोस्तों हम सीढ़ी पर पहुँच चुके हैं। अभी आपको दिखाते हैं। दोस्तों भाई हम दूसरे साइड आ चुके हैं। दूसरे प्लेटफार्म में आ चुके हैं। चल रहे हैं, जा रहे हैं नीचे। चल रहे हैं। वाला सीढ़ी पा चुके हैं। यहाँ से ये सबसे लास्ट बुलाता है। तो अभी हम नीचे उतर रहे हैं। नीचे उतर कर आपको दिखाते हैं। I've been going solo, want my love, baby, earn it, yeah. Dancing on my own, see if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go. दोस्तों हम वापस ऊपर चढ़ रहे हैं सीढ़ी पर। दोस्तों हम जा रहे हैं वापस स्टेशन पर। जा रहे हैं। दोस्तों एक स्टेशन के बगल में मंदिर है, शक्ति माता का मंदिर है। वहीं पर जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। दोस्तों अभी दर्शन कर चुके हैं देवी माता का। अंदर फोटो इतना अलाउ नहीं है, इसलिए फोटो नहीं खींच पाए हैं। दोस्तों अभी हम स्टेशन घूम के आ चुके हैं। अब जा रहे हैं उधर। दोस्तों हम लोग भभुआ रोड स्टेशन घूम के आ चुके हैं। बताइएगा कैसा ब्लॉग लगा। लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय।